आकाशरू शुभिला प्रचंड शब्द रे थरी उठिला जाजपुर और भद्रक जिलार विभिन्न अंचल। एथिरे घरर कबाट झरका आदि थरी जाइथिला। अपराह्न 3टाରୁ 3:10 पर्यंत यह शब्द शुभा जाइथिला। यार कारण अस्पष्ट रहिथिबा बेले लोकंक मध्यरे भय खेली जाइछि। यह शब्द जाजपुर जिलार जाजपुर टाउन, जाजपुर रोड, बरी, धर्मशाला, रसुलपुर, चंडीखोल और भद्रक जिलार भंडारी पोखरी, बंत और धामनगर आदि अंचल रे सुना जाइछि। संपर्क में अधिक सूचना बर्तमान आम सहित फोन लाइन जोड़ी होती भद्रक ब्यूरो हेड नरेंद्र सामल और आम सहित जोड़ी होती आमर जाजपुर रिपोर्टर अविनेश्वर शतपथी। प्रथमे नरेंद्र आपण निकट को आसवाक चाहिए जहाँ सूचना रही दिन 3टाରୁ 3:10 भितर प्रचंड शब्द शुभा जाइथिला जो भयभीत होते साधारण लोक प्रकृत में किभली थिला ए शब्द। हाँ लीना भद्रक जिले आज दिन 3:15 ରୁ 20 मिनिट समय आकाश में प्रचंड शब्द शुभा जो लोक मैंने भयभीत हो पड़ते विशेषकर यही जो प्रचंड शब्द अधिक भयभीत हो पड़ते भद्रक जिलार बंद मंजू रोड भंडारी पोखरी और धामनगर अंचल लोक मैंने विशेषकर जो आकाश में प्रचंड शब्द शुभा से शब्दर प्रभाव लोक मान कबाट झरका और कांथ थरी उठला लोक भाविले बोधे भूमिकंप है कि अन्य पक्ष देखा गले लोक भावुथ भूमिकंप भावुवा बेले आकाश से समय प्रचंड शब्द शुभा जहाँ कि लोक मैंने भय देते अनेक लोक भंडारी पोखरी आपाबुदा अंचल लोक मैंने घर बाहर को पलि आसते जेहेतु प्रचंड साउंड सांग को घर कबाट झरका घर कांथ थरी उठला से बाहर को पलि आसते यही शब्द विशेषकर भंडारी पोखरी धामनगर और बंद अंचल में जोर होता जहाँ लोक मैंने अधिक अधिक भयभीत हो पड़ते तेज केउटी लोक भितर गोटे कोकुआ बसुला केउटी शब्द आसूसी केउटी शब्द आसूसी समस्ते उभय को परस्पर को पचारे और जहाँ प्रकार खबर अच्छी एवं भी सुधा प्रत्येक लोक प्रत्येक बंधुबांधव आरंभ कर विभिन्न संपर्क लोक पचारि बुझे शब्द केउटू आसला कौन अघटन हो से सब विषय से पचरा पचर कर जहाँ नहीं लोक मैंने भयभीत अच्छी गोटे सस्पेन्स जारी है शब्द कौटू आसला जेहेतु किसी लोग कहते रेलवे ट्राक रेलवे दुर्घटना है कि जेहेतु भद्रक जिला दे भद्रक रेल स्टेशन केन्द्रापड़ा रेल स्टेशन और मंजूर रेल स्टेशन चाहिए तीन स्टेशन किसी असुविधा होती किंतु खबर जहाँ नेलु ये तीन स्टेशन में कौन किसी से घटना है नहीं तेज आकाश जो प्रचंड शब्द शुभा तार प्रभाव में एपरी घर दर कांथ घर कबाट झरका सब थरी उठला जब लोक मैंने अधिक भयभीत हो पड़ते कारण एपर्यंत किसी भी जना पड़ना। नरेंद्र मु फेर भी आपन निकट को आवश्यक पड़े बर्तमान आम सहित अविनेश्वर जोड़ी होती अविनेश्वर नरेंद्र सहित आम आलोचना करूँ सेठारे आकाश प्रचंड शब्द होता जाजपुर में समान चित्र देखा मिली दिन 3ରୁ 3:10 भितर आकाश प्रचंड शब्द होता प्रकृत में किभली थिला ए शब्द घड़घड़ी भली थिला कि शब्द एवं से समय अनुभूति प्रकृत में किभली थिला अविनेश्वर। निश्चित भाव में कहवा एलिना गोटे लोक मान चकित कला भाई आश्चर्य कला भाई जो भयभीत कला भाई गोटे आज दिन 3टाରୁ 3:10 मध्य यही शब्दटी जाजपुरवासी शुणा पाई निहती भाव में कहवा आम जहाँ सूचना नौलु जाजपुर रोड जाजपुर टाउन दानगदी बरी धर्मशाला रसुलपुर कुआखिया पाणीकोइली एपरिक जाजपुर जिलार पाखापाखि 90% लोक जो स्थान में शब्दटी शुणा पाई शब्दटी एत भयंकर थिला एत जोर थिला जे घर कबाट झरका और घर कांथ थरे लोक मैंने हठात बुझी पारि नथिले कौन गोटे एभली है जो कि गोटे पहाड़ रे जमी गोटे विस्फोरण हुए भूमिकंप हुए से भली धरण ये शब्दटी थिला लोक मैंने परस्पर भितर किसी समय भयर वातावरण देखा देता किंतु वर्तमान सुधा जहाँ पाखे सूचना रही जाजपुर जिलार यही सब स्थान मानक वर्तमान शब्दटी लोके शुणा पाई किए रास्तार जाऊला सी किसी समय अटकी जाता किए घरे बस पढ़ापढ़ी करते से किसी समय चकित हो जाते कौन ये शब्दटी गोटे भूमिकंप है भाई किसी समय रही किंतु ये शब्दर कारण वर्तमान सुधा जना पड़ी ना जेपरिक आम कहीपर लोक विभिन्न प्रकार मध्य चर्चा लगी रही जो भाई एयर स्ट्राइक होता पारे गोटे पहाड़ विस्फोरण होता पारे भूमिकंप होता है ये भी नाना चर्चा लगी रही किंतु कारण स्पष्ट जना पड़े कि लोक मान मध्य गोटे भयर वातावरण रही दिन 3टाରୁ 3:10 मध्य यही शब्दटी शब्दटी अति प्रचंड शब्द थिला जहाँकि अविनेश्वर जमी आप कहते लोकों भितर चर्चा अनेक और स्वाभाविक भाव में साधारण लोक जो मैंने अच्छा से भी भयभीत अवस्था अच्छा चर्चा तो अनेक प्रकार किए कौच भूकंप किए कौच आउ कि प्रकृत कारण कौन
ए शब्दर से कारण एपर्यंत जनापड़ी ना। बहुत बहुत धन्यवाद अविनेश्वर आम सहित आलोचना कर नरेंद्र आपको अनेक अनेक धन्यवाद। आकाश प्रचंड शब्द शुभीला शब्द भद्रक में शुभा जाता जाजपुर और आउ कि अंचल में शब्द शुणा जाता दिन 3 ରୁ 3:10 भितर शब्द शुणा जाता कबाट झरका कांथ सब थरी जाता लोक मैंने भयभीत हो जाते किसी लोक यहाँ भूकंप बोली भाई कि भूमिकंप नाला कि प्रकृति में कौन था क्यों शब्द होता तार कारण एपर्यंत जनापड़ी ना।